टिक टॉक टिक टॉक टिक टॉक। ट्रेन रुकी नहीं यार. अरे थांबली ना यार. अगं फास्ट ट्रेन हो. अरे यार Excuse me. Not allowed. टॉयलेट जाना not allowed. सीट छोड़ना not allowed. किसी से बात करना या टिफिन खाना not allowed. और टीचर ट्रेन की छत से लटकना not allowed. Oh my God, monkey man, तुम वहाँ नहीं जा सकते. अरे ये बच्चों की बोगी है. Just get up. Please, please. Kids, don't try this at home. Not allowed. ये मरना क्या? सर 5:32 से सीएस लोकल वर्धा स्टेशन पे नहीं रुकी. स्टेशन मास्टर को कांटेक्ट करो. पाटिल तुम मोटरमैन को कांटेक्ट करो. मैं बोलता हूँ ट्रेन नहीं रुकेगी. कूद जाओ. अब क्या होगा पता नहीं. Oh my God. I'm sorry. हेलो गाड़ी वापस स्टेशन में थामनी नहीं. गाड़ी इतना बड़ा थामनी नहीं. एक काम करो, ट्रेन को लूप में डाइवर्ट करो. हम सब ट्रेन नहीं रुक रही है. अरे ट्रेन नहीं रुक रही है. नहीं रुक रही है. अंदर जाओ. छुके गुजरे तो हम जा पी रहे मुझे लगता है ब्लास्ट हुआ है. आगे बस मंजिल है, पीछे हवाएं हैं.